अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ये अल कबीर गोट फ्रॉम किनवली शाहपुर महाराष्ट्र से वीडियो आई है भाई। फॉर सेल रहेगी। कोटा के दो मेल बच्चे हैं भाई, एक 2 दांत एक 4 दांत के है भाई। नायाब कलर में है भाई। अकीका करना हो, कुर्बानी करना है, शौक करना है भाई तो नायाब चीज़ है भाई। किसी को लेना है डिस्प्ले पे नंबर आ रहा है, आप पर्सनल में हमारे भाई को कॉल कर सकते हैं, पर्सनल में वीडियो मंगा सकते हैं, पर्सनल में आपको वीडियो मिल जाएगी भाई। 50 से 55 केजी के है, डबल हड्डी का बच्चा है, दोनों की हाइट 36 से 37 आएगी भाई। किसी को वीडियो चाहिए तो पर्सनल में कॉल कर सकते हैं। शुक्रिया भाई।